नमस्कार, आप देख रहे हैं कनपुरिया एक्सप्रेस। चलिए रुक करते हैं इस खास खबर की ओर। लोकसभा में आज सरकार ने वक्फ संशोधन विधेयक 2024 पेश किया है। कोई इस विधेयक के पक्ष में है तो कोई विपक्ष में है। सरकार को सदन में जेडीयू, टीडीपी और जेडीएस जैसे दलों का साथ मिला है। वहीं विपक्षी गठबंधन भी बिल के विरोध में लामबंद है। कांग्रेस ने विधेयक को संविधान के खिलाफ बताया। सपा का कहना है कि बिल का विरोध किया जाएगा। विपक्ष के विरोध के बीच दिल्ली और मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से अलग तस्वीरें सामने आई हैं। यहाँ मुस्लिम महिलाएं वक्फ संशोधन विधेयक 2024 के समर्थन में उतरी हैं। भोपाल में बड़ी संख्या में प्रदर्शन कर रही मुस्लिम महिलाओं के हाथों में पीएम मोदी के समर्थन वाली तख्तियां थीं। इनमें पीएम मोदी को धन्यवाद दिया गया। महिलाओं ने नारे लगाए कि मोदी जी तुम संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं। दिल्ली में भी वक्फ विधेयक के समर्थन में पुलिस महिलाएं उतरी। महिलाओं ने तख्तियां पकड़ रखी थी। इनमें लिखा है कि वक्फ संपत्ति की आमदनी उसके हकदार तक पहुंचाने और वक्फ बोर्ड में महिलाओं व पिछले मुसलमानों की हिस्सेदारी देने के लिए मोदी जी का शुक्रिया। Audio Jungle.